हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आप सभी का वेलकम है फिर से मेरे न्यू ब्लॉग में। तो यहाँ पर मैं किचन में आ गई हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं मैं आज क्या बनाने वाली हूँ स्पेशल। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सर्दी खांसी जुकाम में बहुत ही अच्छी चीज़ है। और इसको आप ओटी भी बोल सकते हैं और दलिया भी बोल सकते हैं, मीठा वाला। और इसको खाने से बहुत ज़्यादा गर्मी आ जाती है और जुकाम खांसी के लिए भी अच्छा रहता है। गला भी सिक जाता है। और अंदर जब सौंठ और गुड़ हल्दी इसमें डलती है तो जो अंदर जाता है वो सारी चीज़ें गर्म रहती हैं। उससे क्या है, शरीर को थोड़ा आराम भी मिलता है, कफ होता है वो भी सही हो जाता है। तो यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ आज रोटी। तो आप लोग देखिए, मैंने कढ़ाई गरम करने के लिए रख दी है। और अगर जिसको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये मैंने आटा ले लिया है, छान लिया था। और जितना मुझे बनाना है उस हिसाब से मैंने आटा ले लिया है। और इसको हम भून लेंगे थोड़ा थोड़ा लाल होने तक। तो मैंने इसको भूनना स्टार्ट कर दिया है। तो गाइस, एक बात और मैं कहना चाहूँगी, जो भी मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, मुझे सपोर्ट करें। तो ये मैंने घी का डिब्बा उठा लिया है और इधर ये थोड़ा थोड़ा सा भुन रहा है। जब तक मैं इसके लिए थोड़ा सा सामान और पानी वगैरह रख लेती हूँ पास में, फिर मैं भूल जाऊँगी। इसमें पानी चाहिए, ये पानी मैंने भर के रख लिया है। और इसको मैं फिर से चलाऊँगी क्योंकि ये जल न जाए। अब मैंने स्लो गैस कर दी है। अब धीमी आंच में मैं इसको थोड़ा थोड़ा सुनहरा होने तक पकाऊँगी। और इधर से मैं सौंठ का डिब्बा उठा लिया है। ये सौंठ का डिब्बा है, इसमें मैंने सौंठ पीस करके रखी है। जो आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे तो नहीं पता, पर हमारे यहाँ तो सौंठ बोलते हैं। और सौंठ अच्छी रहती है जब भी सर्दी जुकाम हो जाए। जैसे अदरक रहता है ना, वैसे ही रहती है, वो सूखी हुई रहती है। और अदरक का जूस जो पीते हैं ना सर्दी खांसी में, बोलते हैं कि अच्छा रहता है कफ़ के लिए, तो वो ये भी अच्छी रहती है। तो इधर मैंने ये मसाले का डिब्बा ले लिया। इसमें से मैं इसमें हल्दी डालूँगी। अभी तो मैं पहले इसको अच्छे से भून लूँगी बहुत ही अच्छी तरीके से, जिससे क्या इसकी खुशबू आ जाए कि हाँ ये अब भुन रहा है। तो अपने आप उसकी खुशबू उड़ने लगती है। तो ये देख सकते हैं मैं धीरे धीरे चला रही हूँ उसको। ऐसे ही कंटिन्यू चलाना है। 4 से 5 मिनट में स्लो आंच पर अच्छे से भुन जाएगा। और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँ आधी चम्मच हल्दी। इसको भी डाल के अच्छे से भुनेंगे। और इधर है ये सौंठ, मैं इसको भी खोल के इसमें से 1 चम्मच सौंठ डाल दूँगी। ये मैंने चम्मच ले लिया, 1 चम्मच मैं इसमें सौंठ डाल दूँगी। इसको भी अच्छे से भूनेंगे। और इसके बाद मैं इसमें से घी डाल दूँगी 1 चम्मच। ये मैंने घी डाल दिया है। अब इसको अच्छे से भूनेंगे तीनों चीज़ों को। तो तीनों में से अच्छी खुशबू आने लगी, सौंठ में से भी और हल्दी की भी। तो बहुत अभी देखना थोड़ा थोड़ा करके ये पीला कलर देने लगेगा। जैसे जैसे इसको मिक्स करेंगे अच्छे से भुनने लगेगा और मिक्स होने लगेगा ना आपस में तीनों चीज़ें। तो उस हिसाब से ये अपने आप ही कलर चेंज हो जाएगा, इसका पीला हो जाएगा, क्योंकि हल्दी डली तो पीला ही होएगा। देख सकते हैं, आपको आवाज़ भी आ रही होगी कि मेरे हस्बैंड को खांसी अभी भी है। और यहाँ पर मैं बना रही हूँ। तो देख सकते हैं ये अभी भुनना स्टार्ट हो गया, पीला कलर हो गया, आपको दिख रहा होगा। तो इसी तरीके से आपको जब भी लगता है, और ये बहुत जल्दी भी बन जाता है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं लगता, 3-4 चीज़ें ही लगती। थोड़ा सा घी, 1 चम्मच सौंठ, गुड़ और हल्दी और गेहूं का आटा। अब इस पानी को मैं डाल दूँ, एक साथ ही डालना। अगर तुम सही से नहीं डालोगे तो इसमें गुठलियाँ सी पड़ जाएंगी। मतलब आटा एकदम वैसा नहीं होता जैसे गूँथ लेते हैं, वैसा हो जाएगा। ये देखो थोड़ा सा हो गया। इसको मैं अच्छे से तुरंत के तुरंत मिक्स कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने चलाते हुए उसको पानी डाल दिया। इसमें थोड़ा सा पानी और डालूँगी, पहले मैं इसको अच्छे से चला लूँ, उसके बाद मिक्स कर लूँ, फिर इसमें डालूँगी। मैं देख रही हूँ कहीं गुठलियाँ तो नहीं पड़ गई इसमें, कहीं आटा तो नहीं जम गया है। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से चला लिया। मैं थोड़ा सा पानी और डालूँगी इसमें अपने हिसाब से, जितना मुझे गाढ़ा और पतला जिस हिसाब से रखना है उस हिसाब से मैं इसमें डालूँगी। तो अभी भी मैं इसमें चेक कर रही हूँ कि कहीं इसमें गुठलियाँ तो नहीं पड़ गई हैं, जिससे क्या खाने में अच्छा नहीं लगेगा। तो मैंने अपने हिसाब से पानी डाल लिया। आप भी अपने हिसाब से पानी डालिए जिस हिसाब से आप बना रहे हैं। तो अब मैं इसमें डालूँगी गुड़ थोड़ी देर बाद। अब मैंने ये ढक्कन घी का लगा दिया, मसाला वगैरह सब बंद करके मैंने रख दिया है। और इसके बाद इसमें मैंने ये डाल दिया गुड़। अब इसको घोलने देंगे और इसको अच्छे से बॉयल आने देंगे।
तब तक मैं इसके लिए ड्राई फ्रूट काट लेती हूँ। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है आप इसमें डाल सकते हैं और जितने चाहे उतना डाल सकते हो। तो इसको प्रोटीन वाला भी बोल सकते हैं। तो ये मैंने ले लिए मखाने और यहाँ से मैं और भी ड्राई फ्रूट ढूंढ रही हूँ। बादाम और ये है दाखें। तो ये दाखों को मैं अच्छे से पहले धो लूँगी, उसके बाद डालूँगी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा कचरा भी निकलता है। आप लोग जब भी बनाए तो धो करके ज़रूर डालें, क्योंकि इसमें कचरा बहुत ज़्यादा निकलता है। साफ दिखती हैं पर फिर भी थोड़ा बहुत निकलता ही निकलता है। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से धो लिया है और अब मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये यहाँ पर मैंने डाल दिया है। आप भी इसी तरीके से बनाइए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आप लोगों को कैसा लगा। तो अभी तो मैं यही दे रही हूँ हस्बैंड को, जिससे उनको भी अच्छा लग रहा है। तो अभी गुड़ घुला नहीं है, जब तक मैं ये मखाने इसमें डाल दूँगी। और इलायची तो मैंने डाली, दाखें मैंने डाल ही दी है। और ये तब तक मैं बादाम और ये नारियल इसको मैं काट लूँगी। बादाम को मैं काट लूँगी और नारियल को मैं किस लूँगी, जिससे क्या है खाने में कचर कचर नहीं होगा और अच्छा लगेगा, मतलब बारीक बारीक होगा। तो ये यहाँ पर मैंने काटना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पर मेरा कट चुका है। अब मैं इसको इसमें डाल दूँगी। तो गाइस ये देख सकते हैं मैं नारियल किस रही हूँ और बादाम तो मैंने काट लिए हैं, पर नारियल तो बचा था, तो इसको मैं अच्छे से किस लूँगी। यहाँ पर तो गाइस बहुत ज़्यादा हवा चल रही है, क्योंकि पता नहीं कल बहुत सारी जगह बारिश वगैरह हो चुकी है। तो मौसम इतना ज़्यादा चेंज हुआ है, जिस वजह से भी वायरल फीवर चल रहा है। तो गाइस अपने आप को ज़रूर बचा करके रखें, क्योंकि अभी मौसम बहुत ही ख़तरनाक चल रहा है और बहुत तेज़ हवा भी चल रही है। सुबह शाम की थोड़ी थोड़ी ठंड तो है, पर दिन में तो धूप निकल आती है। तो यहाँ पर मैंने नारियल किस किया है, धीरे धीरे करके मैंने किस लिया। उधर उसमें थोड़ा थोड़ा बॉयल आ गया। मैं स्लो आंच पे ही बनाती हूँ, तो थोड़ा मैं अब ये इसको भी मैं डाल दूँगी और अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी। अब इसको अच्छे से बॉयल आने देंगे। अच्छे से ये बॉयल हो जाएगा, उसके बाद ये बन जाएगा। तो ये थोड़ा सा नारियल और बचा था, इसको भी मैं अच्छे से क्रश कर लूँगी और फिर हम तीनों खाएंगे, मैं और बाबू और हस्बैंड। तो मैं तीनों के लिए ही बना रही हूँ। यहाँ पर मेरा नारियल पूरा किस गया है और इसको मैंने अच्छे से डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो गाइस देखिए इसमें बॉयल आ चुका है और बहुत देर से मतलब बॉयल हो रहा था और अच्छे से ये बन चुका है। अब मैं गैस को ऑफ कर दूँगा। आज की मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। चलिए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, सपोर्ट करें। मिलते हैं अगली